अपने गांव के घर के धूप से सराबोर आंगन में भोलू बैठा है। अपनी मां को पवित्र छठ पूजा की तैयारी करते हुए देख रहा है। हवा धूप की खुशबू और भक्ति के वादे से भरी है। भोले की आंखें दृढ़ संकल्प से चमकती हैं, क्योंकि वह घोषणा करता है, मां, मैं भी इस बार छठ पूजा का व्रत रखूंगा। उसकी मां उसे देखती है। उसकी आंखों में चिंता और प्यार का मिश्रण है। ठीक है बेटे, लेकिन उपवास आसान नहीं है। भोला बिना डरे युवा जोश के साथ जोर देता है, मैं सब कुछ करूंगा। उनकी आवाज उनके इरादे की पवित्रता के साथ गूंजती है। मैं सूर्य देव को अर्घ्य भी अर्पित करूंगा। छठ पूजा में डूबे भक्तों के जीवंत कपड़े नदी घाट पर गूंजते हैं, जो मिट्टी के किनारों के विपरीत है। आध्यात्मिक उत्साह के बीच भोलू नदी के किनारे जाता है। उसकी आंखें भोली आशा से भरी हैं। वह बच्चों जैसी उत्साह से पानी में कूदता है, केवल एक निराशाजनक वास्तविकता खोजने के लिए। उथला नदी मुश्किल से उसके घुटनों को ढकती है, जो उसकी मासूम उम्मीदों को चकनाचूर कर देती है। भीड़ से आवाजें उठती हैं। मनोरंजन और चिंता का मिश्रण भोलू के चारों ओर गूंजता है। भोलू, तुम क्या कर रहे हो? अटल विश्वास के साथ भोलू भीड़ को जवाब देता है। उसके शब्द शुद्ध हृदय की भावना से गूंजते हैं। मैं सोच रहा था कि मैं छठ मैया को नीचे ढूंढूंगा। तेज धूप में भोलू की मां छठ पूजा के लिए सावधानी पूर्वक चढ़ावा सजाती है। उसकी हरकतें सटीक और श्रद्धापूर्ण हैं। टोकरी में भरपूर फल देखकर भोलू की आंखें चमक उठती हैं। उसकी बचकानी जिज्ञासा जाग उठती है। वह एक केला छीनता है, पहले से ही उसे छील रहा है, और शरारती मुस्कान के साथ अपने कार्यों को सही ठहराता है। इतने सारे फल हैं, मुझे थोड़ा चखने दो। उसकी मां उसे रंगे हाथों पकड़ती है। उसका भाव झुंझलाहट और स्नेह का मिश्रण है। अरे पागल, यह मैया जी को चढ़ाया जा रहा है। भोलू खुद का बचाव करने की कोशिश करता है। उसकी आवाज में मासूमियत का स्पर्श। मैंने सोचा मैया जी इसे नहीं खाएंगी, इसलिए यह बर्बाद हो जाएगा। नदी घाट पर भोर होती है। आकाश को सुनहरे रंगों से रंगते हुए भोलू श्रद्धा में खड़ा है। कटोरे जैसे हाथों से वह उगते सूरज को पानी अर्पित करता है। उसके होठों से एक मौन प्रार्थना निकलती है, हे सूर्यदेव, मुझे नौकरी दिलाओ, मैं तुम्हें हर दिन पानी चढ़ाऊंगा। भोलू विनती करता है। उसकी आंखें चमकीले गोले पर टिकी हैं। एक दिव्य आवाज गूंजती है, जो भोला को अपनी स्वर्गीय प्रतिध्वनि से चकित करती है। पहले समय पर जागना सीखो बेटे, सूर्यदेव गरजते हैं। उनके शब्द सुबह के आकाश का भार लिए हुए हैं। फिर नौकरी मांगो। आवाज खत्म होती है, जो भोलू को घाट पर स्तब्ध चुप्पी में छोड़ जाती है।